बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ओए क्लास, इन दिस लेक्चर, दिस इज लेक्चर नंबर 3 ऑफ चैप्टर नंबर 12। इन दिस लेक्चर आई एम गोइंग टू डिस्कस द प्रॉब्लम ऑन द इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ई एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स बिटवीन द सस्पेंडेड चार्ज बॉडीज और चार्ज पार्टिकल and near to any sheets. Class, so these are the few numericals which I am going to solve in this chapter. We have done with the Coulomb's numericals in the last lecture, and now I am discussing electric intensity and few more numericals in this chapters. These are the remaining numericals of this chapters. These all numericals I am going to discuss or I am going to solve and this chapters. Almost 25 or maybe greater than 25, because few numericals has part A, B, C in that sense. So these are the problems which I am going to solve in this lecture. These are three numericals and all three are very difficult. This is like a category of the electric intensity or electrostatic force experienced by a charged suspended body by a silk thread or by any sheet. So this is our first numerical, electric intensity on a suspended charged body or particle. Problem 10A came in 2012. A small sphere of weight 5 × 10⁻³ N suspended by a silk thread which is attached to a point on a large charge insulating plane. When charge of 6 × 10⁸ C is placed on the ball, the thread makes an angle theta 30° with the vertical. Find the charge density on the plane. So here we have to find out the charge density. This is the answer of this numerical. Charge density is represented by sigma 8.5 × 10⁻⁷ coulomb per meter square. First of all, I am discussing its diagram, so try to understand it. And before the diagram, I am going to write its data, then I will discuss its diagram. Sigma is equal to ? Weight of that charged particle or sphere is 5 × 10⁻³ N. Force is also not given over there, electrostatic force, and this is our test charge. 6 × 10⁸ C is the amount of test charge on that sphere, and the theta is 30°, and Q is a positive charge, but its value is not given, but we know that it is a positive charge. K is the Coulomb constant. So in the diagram, it is a sheet which contains positive charge on its surface, and it's a sphere or a bob which is suspended by means of a silk thread. Okay, whose weight is given in the data.
So before I am discussing this diagram, I want to discuss some basic concept of this diagram, so that I will use this concept in the next slide of the diagram. The resultant force concept, you should know this. So consider a force F which makes an angle theta with the horizontal. Then if we want to resolve this vector into x and y component, that by drawing the perpendiculars from their head and tail. So यहाँ पे हमारे पास एक वेक्टर f है जो कि एंगल थीटा ड्रॉ कर रहा है x एक्सिस से. तो हम इस वेक्टर को इसके x और y कंपोनेंट में रिजॉल्व कर सकते हैं. रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स में कैसे रिजॉल्व करते हैं, यू नो वेरी वेल दैट बाय ड्रॉइंग प्रोजेक्शन फ्रॉम इट्स टेल एंड फ्रॉम इट्स हेड ऑन द एक्सिस x एंड y एक्सिस. लाइक दिस हियर वी ड्रॉ अ प्रोजेक्शन अलोंग द y एक्सिस एंड दिस इज अ प्रोजेक्शन अलोंग द x एक्सिस. So we get our triangle. This is a hypotenuse and the side of theta. Theta के सामने वाली साइड पर आपको पता है ये वैक्टर f है, तो इसका f sin theta आएगा, जिसको हम f y भी कहते हैं, जिसको perpendicular कहा जाएगा. और बेस जो है इसकी क्या मानी जाएगी, f cos theta. तो अगर कोई भी वैक्टर, अगर f की जगह हम वेट ले लेते w जो हो वो एंगल theta बना रहा है, तो उसके दो components होंगे. theta के सामने वाले जो है वो sin वाला component होगा, और theta के opposite वाला जो है साथ वाला जो लाइन होगी वो कॉस का कंपोनेंट हो गया. तो अगर यहाँ पर f की जगह t होता तो t के दो कंपोनेंट आते, t साइन थीटा और t कॉस थीटा. रिमेंबर दिस कि थीटा के सामने वाली साइड हमेशा परपेंडिकुलर होती है. सो आई एम जस्ट गिविंग दी ओवरव्यू सो दैट यू वुड नो दैट हाउ वी विल यूज दिस कॉन्सेप्ट इन आवर डायग्राम. ओके, इट्स अ सिंपल रेजोल्यूशन ऑफ अ वेक्टर. Okay, now coming back to our diagram or the numerical. Again, we have a sheet which contains positive charge and a sphere which is suspended by means of thread from the one edge of that charge sheet. So, हम अगर इस charge sheet पर अगर हम इस sphere पर कुछ charge को decide करेंगे तो होगा क्या, देखिए next slide में. What will happen to this diagram? जैसे ही बेटा हमने स्फीयर के ऊपर से इलेक्ट्रॉन्स को निकाला या उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज डिसाइड किया, तो इस स्फीयर ने इस शीट के साथ एक एंगल थीटा क्रिएट कर लिया. इस स्फीयर के ऊपर जो चार्ज आया है या इस पार्टिकल के बॉडी के ऊपर जो चार्ज आया है वो क्यू नॉट है, टेस्ट चार्ज पॉजिटिव. और सोर्स चार्ज जो स्मॉल जो क्यू लिखा हुआ है प्लेट के ऊपर, उसकी अमाउंट हमें गिवन नहीं है, हमें क्यू नॉट गिवन है न्यूमेरिकल में. ओके, सो नाउ बाय विच फोर्स इट मूव अवे थ्रू द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ने इसको जो है चार्ज सीट से अवे कर दिया है. इसका वेट कॉम्पोनेंट जो डाउनवर्ड की तरफ है, वेट कितना होगा, एम जी के बराबर होता है. और जो थर्ड वेक्टर इसका होता है टेंशन का, वो टी के बराबर है. सो नाउ वी रिजॉल्व दिस टेंशन वेक्टर इनटू इट्स रेक्टेंगुलर कंपोनेंट बाय ड्राइंग इट्स वर्टिकल कंपोनेंट एंड हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट. तो हमने टेंशन के वेक्टर को यहाँ एक्स और वाई कंपोनेंट में रिजॉल्व कर लिया. तो ऊपर वाला अगर एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा हो जाएगा. कॉन्सेप्ट ऑफ द ऑल्टरनेट एंगल्स. तो थीटा के सामने वाली साइड क्या हो जाएगी, आपको पता है टी साइन थीटा. जैसे लास्ट डायग्राम में आपको एफ साइन थीटा नज़र आया था, एफ अगर एंगल था, एफ अगर वेक्टर था, एंड दी सेकंड साइड विल बिकम टी कॉस थीटा. सो हेयर स्फीयर इज़ इन द फॉर्म ऑफ रेस्ट, सो ऑल फोर्सेस विल बी बैलेंस ईच अदर, कर रही होंगी एक दूसरे को. सो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स विल बी बैलेंस्ड बाय टी साइन थीटा. टी साइन थीटा जो ऊपर वाई एक्सिस में आ रहा है, एक्स एक्सिस में आ रहा है, वो यहाँ किससे बैलेंस होता है, एफ ई से बैलेंस होता है. ओके, तो ये इसकी पूरी डायग्राम है विद वेक्टर्स रेजोल्यूशंस के साथ, के वेक्टर्स को हमने रिजॉल्व भी कर लिया है. अब हमें देखना है कि कौन सी फोर्स को कौन बैलेंस कर रहा है. तो इस डायग्राम में वाजे नज़र आ रहा होगा आपको कि वेट को जो बैलेंस कर रहा है वो टी कॉस थीटा है, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को जो फोर्स बैलेंस कर रही है वो टी साइन थीटा है. तो इनको हम ज़रा सेपरेट करके लिख लेते हैं. फ्रॉम द डायग्राम वी नो दैट टी साइन थीटा इज इक्वल टू वेट. वेट किसके बराबर है, टी कॉस थीटा के बराबर है. एंड द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज बैलेंस्ड बाय टी साइन थीटा. ओके, सो वी राइट दिस इक्वेशन
equation 2 and 3, where you know W is equal to weight is equal to mg, and electrostatic force is equal to electric intensity multiplied by test charge. क्योंकि हम यहाँ फोर्स की जो बात कर रहे हैं वो इलेक्ट्रिकल फोर्स है, मैकेनिकल फोर्स नहीं है. इसको हम एम ए नहीं लिख सकते, हम इसको क्यू इंटू ई लिखेंगे क्योंकि इलेक्ट्रिकल फोर्स है ये. तो यहाँ पे हमारी डायग्राम जो है वो कंप्लीट हो जाती है. ओके, अगेन वेट इज़ बैलेंस बाय टी कॉस थीटा एंड इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज बैलेंस बाय टी साइन थीटा. ओके, नाउ वी आर कमिंग टुवर्ड्स इट्स सॉल्यूशन. आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा. ओके, नाउ इन द सॉल्यूशन फॉर सिग्मा, यू नो फ्रॉम द इक्वेशन ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी ड्यू टू सिंगल चार्ज शीट, बिकॉज यू हैव वी हैव अ सिंगल चार्ज शीट, ई इज इक्वल टू सिग्मा बाय टू एप्सिलॉन नॉट. सो हेयर वी हैव टू फाइंड आउट द सिग्मा. फॉर सिग्मा वी इक्वेट दिस इक्वेशन, तो सिग्मा विल इक्वल टू टू एप्सिलॉन नॉट मल्टीप्लाई बाय इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी, बट वी डोंट हैव द वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी. सो वी कैन राइट इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी इज इक्वल टू फोर्स पर यूनिट टेस्ट चार्ज. E is equal to F upon Q naught, you know very well. So we put this equation number 1. So the next thing which we are going to find out here is force. So force can be derived by these two equations which I write in the diagram. जो दो equation हमने diagram में बनाई थी, weight जो है वो T cos theta के बराबर था और एफ ई जो है यानी फोर्स जो है वो टी साइन थीटा के बराबर है, वो अब हमें इस फोर्स की वैल्यू प्रोवाइड करेंगे. ओके, फॉर एफ फ्रॉम द डायग्राम वी नो दैट डब्ल्यू इज इक्वल टू टी कॉस थीटा इक्वेशन 2, एफ टी इज एफ इज इक्वल टू टी साइन थीटा इक्वेशन 3. नाउ डिवाइड इक्वेशन 3 एंड 2 इन सच ए वे वी गेट एफ अपॉन डब्ल्यू इज इक्वल टू टी साइन थीटा अपॉन टी कॉस थीटा. टी से टी कैंसिल हो जाएगा, साइन अपॉन कॉस विल बी इक्वल टू टेंजेंट थीटा. तो फोर्स बराबर आ जाएगी वेट मल्टीप्लाई बाय टेंजेंट थीटा. आफ्टर प्लेसिंग देयर वैल्यूज 5x-3 एंड टेंजेंट 30 वी विल गेट अवर फोर्स इज इक्वल टू 2.8087x-3 न्यूटन. सो यहाँ पे हमारे पास फोर्स आ चुकी है. नाउ वी पुट दिस वैल्यू इन इक्वेशन नंबर 1, वी विल गेट अवर सिग्मा डेट इज 8.52x-7 कूलम पर मीटर स्क्वायर. सो दिस इज द आंसर ऑफ दिस न्यूमेरिकल. ओके, नाउ प्रॉब्लम नंबर 10b. टू स्मॉल स्फीयर ईच हैविंग मास 0.1 ग्राम आर सस्पेंडेड फ्रॉम द सेम पॉइंट बाय सिल्क थ्रेड ईच 20 सेंटीमीटर लॉन्ग. The spheres are given equal charges. They are found to repel each other, coming to rest 24 centimeter apart. Find the charge on each. Okay, class, this is the answer of the force and the charge. So here we have to find out the charge on these spheres. One, on both have the same amount of charge when they repel each other, but we don't know the amount of charge. So first of all, I am writing this data, then I will explain this in diagram, so you will get it easily. So the masses of both sphere is same, m1 m2 is equal to m, that is 0.1 gram. So now we convert 0.1 gram by dividing with 1000, 0.0001 kilogram. okay, so if we have its mass, then we multiply this mass with the value of g, 9.8. we will get its weight 980x-6 newton, and the length of the sphere from the which made by the silk thread is 20 centimeter or 0.2 meter. Distance r is equal to 24 centimeter between the two charged spheres, 0.24 meter hai. And q1 q2 both are same, but we don't know the amount of this charge. q1 q2 ko phir hum q likh lenge, but we don't know the amount of the charge. And k is equal to 9x-9 newton meter meter square per coulomb square. So this is the data of this numerical. And we don't have the electrical force over there. So electrical force we have also have to find out over there. Okay, now I'm discussing this diagram in detail. Try to understand it. Okay, now in the diagram. So here we have two spheres suspended by means of thread from a same point. So these are the two spheres which are suspended by means of threads from a same points,
and the length of a thread is 20 centimeter. Okay, so when we place a charge on the both spheres, so they are getting separated or they are getting scattered, become 24 centimeter away from each other. Okay, which we will see in the next slide. 20 centimeter. So when we place charge on this material, they will move apart. तो ये कितनी दूर हो गए, थोड़ा सा डिस्टेंस पर आ गए. दैट मीन्स वी रिमूव द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम दैट स्फेयर्स. सो हाउ मच चार्ज इज रिसाइड्स और कम ऑन देयर सर्फेसिस, वी हैव टू फाइंड द वैल्यू. बोथ क्यू वन एंड क्यू टू आर इक्वल टू इच अदर. क्यू वन क्यू टू यहाँ पर सेम है. ओके, सो दे रिपेल इच अदर बाय सम इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज एफ ई, विच वी डोंट नो द वैल्यू ऑफ एफ ई. So now we divide this shape into a triangle. This is the axis of this force and this is the perpendicular distance, and the distance between its length is length of a thread is 20 centimeter and the both charged particle are 24 centimeter apart. तो इनका जो r दिया हुआ है आपको वो 24 centimeter है, इसकी length कितनी है 20 centimeter. Okay, तो अगर ये मिड पॉइंट पे आ रहा है तो इससे जो पार्टिकल है इनका 12 सेंटीमीटर का ट्रायंगल यहाँ बन रहा है, 12 सेंटीमीटर की साइड यहाँ पर आ रही होगी बिकॉज होल डिस्टेंस इज 24 सेंटीमीटर. ओके, नाउ द पॉइंट्स और द वर्टिसेस ऑफ द, यू राइट द पॉइंट्स ऑफ दिस ट्रायंगल ए बी सी एंड डी. हियर वी हैव टू ट्रायंगल ए बी डी एंड सी बी डी. ओके, so this side makes an angle theta like the, similar to the last numerical. So this is the tension in the string or the silk thread. This is the vector of weight of that sphere downward. So now I am going to resolve this tension vector into its component like I resolved in the previous numerical. So this is the vertical component and this is the horizontal component. If the upper angle is theta, अगर ऊपर वाला angle theta है तो इनके दरमियान का angle भी कितना हो जाएगा, theta हो जाएगा. और theta के सामने वाली side क्या कहलाती है, sin theta आती है. तो ये t है तो ये t sin theta हो जाएगी and the second side will become to t cos theta. theta के सामने वाली side जो बनेगी वो क्या बनेगी आपके पास, t sin theta and the other side will be equal to t cos theta. okay, and the electrostatic force must be balanced by t sin theta. तो यहाँ पर electrostatic force किससे बैलेंस हो रही है, जो चार्ज दूर चलेगा वो किससे बैलेंस हो रही है, t sin theta से बैलेंस हो रही है. तो हम इसको t sin theta यहाँ पर लिख देते हैं. ओके, नाउ फ्रॉम डायग्राम अगेन वी विल कंक्लूड दैट t sin theta इज इक्वल टू फोर्स, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, and w sin w is equal to t cos theta. So you know that these are the question number 2 and 3 over there, similar to the last numerical. तो यहाँ पे force जो है electrostatic force वो t sin theta के बराबर और weight जो है वो t cos theta के बराबर है. okay, now I am going to write the finding out the angle theta over there. how we will find the angle theta, because we know in the triangle we know the two sides over there. so for angle theta, consider a right triangle, its partial part B, D and C. This side is 12 centimeter and this side is L is 20 centimeter. You know very well from the diagram, and this is our angle theta. Then you know very well this side will become perpendicular and the side which is opposite to the 90 degree will be equal, will become hypotenuse. तो theta के सामने वाली side you know very well that वो perpendicular कहलाती है, 90 degree के सामने वाली side hypotenuse कहलाती है, और जो तीसरी side बच जाती है वो base कहलाती है right angle triangle में. so if we apply here sin theta ratio, तो अगर मैं यहाँ पे sin theta का ratio apply करूँ क्योंकि मुझे angle theta find करना है ताकि मुझे आगे solution में problem ना हो. sin theta is equal to perpendicular upon hypotenuse in this triangle B, D and C. जो लेफ्ट हैंड साइड पर डायग्राम आपको नज़र आ रही है उसमें परपेंडिकुलर कौन है 12 सेंटीमीटर और हाइपोटेन्यूज कौन है 20 सेंटीमीटर. सो नाउ प्लेस देयर वैल्यू 12 अपॉन 20
Now take sine inverse on the right hand side. Theta will be equal to 36.9 or 37, almost 37 degree. तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू हमारे पास क्या आ चुकी है बेटा, 37 डिग्री. सो हेयर आवर डायग्राम इज कम्प्लीटेड ना. यहाँ पे हमारी डायग्राम जो है वो कम्प्लीट हो चुकी है. ओके अगेन इस डायग्राम को जरा गौर से देख लीजिए आप कि यहाँ पे दो स्फेयर्स थे, एक दूसरे से मिले हुए थे. जैसे हमने पे चार्ज असाइड किया, उन स्फेयर्स ने 24 डिस्टेंस अपार्ट जाके रुक गए, जिनकी लेंथ कितनी थी थ्रेड के साथ 20 सेंटीमीटर. फिर हमने यहाँ पर उनकी फोर्सेस को, वेट को, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स और टेंशन, ये तीन फोर्सेस फंडामेंटल पाई जानी थी. टेंशन को रिजॉल्व करके हमने उसके कंपोनेंट्स बनाए और वेट इक्वल किया टी कॉस थीटा ने, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को बैलेंस किया टी साइन थीटा ने. और फिर हमने इस ट्रायंगल की मदद से एक एंगल फाइंड कर लिया जो एंगल यहाँ पर फॉर्म हो रहा था. अगर मैं दूसरा वाला एंगल यूज़ करता, अगर जैसे ये वाली साइड का एंगल जो है मेरे पास 37 आ रहा है, तो अगर मैं दूसरी वाली साइड यूज़ करता इन केस, जैसे कोई बच्चे चाहें तो उसको यहाँ से भी कर सकते हैं, तो दूसरे एंगल को मैं 90 डिग्री के अलावा जो एंगल है इस ट्रायंगल में उसको मैं अल्फ़ा कह देता हूँ. तो ये अल्फ़ा किसके बराबर होगा, 53 डिग्री के बराबर होगा. आप इसको इससे भी सॉल्व कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, इट्स अप टू यू. ओके जब मैं अल्फ़ा यूज़ करूँगा तो हमारे पास जो परपेंडिकुलर साइड जो है वो सामने वाली बन जाएगी और बेस जो है वो 12 सेंटीमीटर बन जाएगी. ओके सो दिस इज हेयर डायग्राम इज कम्प्लीटेड नाउ. नाउ आई एम मूविंग टुवर्ड्स इट्स सॉल्यूशन. ओके नाउ इन द सॉल्यूशन ऑफ द डायग्राम और प्रॉब्लम 10B फॉर क्यू, वी नो दैट वी हैव टू फाइंड हेयर क्यू. From Coulomb's law, we know that F is equal to K Q1 Q2 upon R square. So here Q1 and Q2 both are same. So we can write K Q Q upon R square. So it will be equal to K Q square upon R square. Now I will equate this equation for the Q square. So Q will be equal to F R square upon K. तो जब हम इसको Q के लिए equate करेंगे तो equation क्या बन जाएगी, F R square upon K. सो वी पुट दिस इक्वेशन इक्वेशन नंबर वन बिकॉज वी हैव आर ओवर दियर. हमें के की वैल्यू पता है, आर की वैल्यू पता है, लेकिन एफ की वैल्यू नहीं पता है. एफ की वैल्यू जो है हमें वो दो इक्वेशन देंगी जो हमने डायग्राम से बनाई हैं. ओके नाउ फॉर एफ वी नो डैट फ्रॉम द डायग्राम डब्ल्यू इज इक्वल टू टी कॉस थीटा एंड एफ इज इक्वल टू टी साइन थीटा. नाउ आई वी डिड राइट बोथ इक्वेशन, वी विल गेट एफ इज इक्वल टू डब्ल्यू टेंजेंट थीटा सिमिलर टू द लास्ट न्यूमेरिकल. Okay, so after placing the values of the tangent theta and weight, we'll get our force 7.385 or 7.4 exponent minus 4 newton, almost. Okay, तो यहाँ पे हमारे पास फोर्स आ चुकी है इलेक्ट्रोस्टैटिक 7.385 exponent minus 4 newton. Okay, so now we put this equation into one. Put this value in equation 1. तो हम इस वैल्यू को जब इक्वेशन 1 में रखेंगे एफ आर स्क्वायर अपॉन के में, तो हमें क्यू की वैल्यू मिल जाएगी जो हमारा रिक्वायर्ड आंसर होगा. ओके क्लास. सो व्हेन यू पुट द वैल्यू ऑफ एफ आर स्क्वायर एंड के इन इक्वेशन 1, सो Q will become equal to under root 4.73 exponent minus 15. After taking this root, you will get the amount of charge on each sphere is 8.875 exponent minus 8 coulomb. So this is the answer of this numerical. It's a very typical numerical. So memorize this diagram step by step or do it or make practice of this question. Okay, this is the last numerical of this lecture, force between two charged bodies, problem 10C. It's a little bit difficult numerical. An electron having initial velocity exponent 3 meter per second is directed from a distance 1 millimeter at another electron whose position is fixed. How close to the stationary electron will other approach? So this is the distance that how close stationary the moving electron will reach to the approach to the stationary electron. तो ये वो डिस्टेंस है कि वो मूविंग इलेक्ट्रॉन
जो है कितना उसके डिस्टेंस से करीब पहुंच पाता है, कितना उसे डिस्टेंस दूर रह जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम राइटिंग इस डेटा, देन आई विल एक्सप्लेन इस डायग्राम इन डिटेल। सो हेयर वी आई इज इक्वल टू और वेलोसिटी इज इक्वल टू एक्सपोनेंट 3 meter per second, आर इज इक्वल टू 1 millimeter, डिस्टेंस इज 1 millimeter, टोटल डिस्टेंस बिटवीन मूविंग इलेक्ट्रॉन एंड द फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन इज 1 millimeter, सो 1 exponent -3 meter, इन मीटर इट विल बी इक्वल टू 1 exponent -3। मिलीमीटर से मीटर में आने के लिए हम 1 को 1000 से डिवाइड कर देंगे तो 1 exponent -3 बन जाएगा मीटर में। लेट द डिस्टेंस विच इज़ रिक्वायर्ड इज एक्स, सो एक्स डिस्टेंस हमें फाइंड करना है कि मूविंग इलेक्ट्रॉन कितना करीब फिक्स इलेक्ट्रॉन के पहुँच पाया, सो उनके दरमियान फासला कितना था। तो ये फासला 1 millimeter से कुछ कम ही आएगा, काफ़ी हद तक कम ही आएगा। एंड द मास ऑफ इलेक्ट्रॉन इज दिस एंड द चार्ज ऑन द बोथ इलेक्ट्रॉन, यू नो बोथ पार्टिकल्स आर इलेक्ट्रॉन, सो Q1 Q2 विल बी इक्वल टू E 1.6 exponent -19 coulomb, द चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन इज 1.6 exponent -19 coulomb, एंड द K इज इक्वल टू 9 exponent 9 newton meter square coulomb square। एंड यू हैव टू नो दिस दैट द पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू K Q1 Q2 upon R इन दिस चैप्टर, एंड काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू 1/2 mv². तो दो फार्मूले आपको याद होने चाहिए ताकि हम इसको इजीली सॉल्व कर लें। आई विल टीच यू इन द डायग्राम दैट हाउ आई विल ड्राइव दिस फार्मूला फॉर द पोटेंशियल एनर्जी। ओके, नाउ आई एम कमिंग टुवर्ड्स द डायग्राम। ओके, नाउ इन द डायग्राम हेयर वी हैव अ फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन, ये हमारे पास एक फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन है, एंड द फील्ड ऑफ दैट फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन, इसकी फील्ड इस तरह से फैली हुई है तो उसका राइट साइड भी रीजन है लेकिन वो रीजन डायग्राम में नज़र नहीं आ सकता, लेफ्ट रीजन जो है नज़र आ रहा है क्योंकि यहीं से वो मूविंग इलेक्ट्रॉन इस पे आके जो है ट्रैक करेगा या इंटरैक्ट करेगा और रिपेल हो जाएगा या फिर डिफ्लेक्ट हो जाएगा। ओके, अब यहाँ से मूविंग इलेक्ट्रॉन एक आएगा, ये इसका एक्सिस है उसके इलेक्ट्रॉन के आने का, सो दिस इज़ द इलेक्ट्रॉन इज कमिंग, सो लुक दिस दैट इलेक्ट्रॉन इज कमिंग टुवर्ड्स द फिक्स इलेक्ट्रॉन एंड इट्स गेटिंग डिफ्लेक्टेड। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर आ रहा है और इससे डिफ्लेक्ट हो रहा है, आपको वाजे नज़र आ रहा हो कि इससे करीब आ रहा है फिक्स इलेक्ट्रॉन के और ये इससे डिफ्लेक्ट हो रहा है या उससे रिफ्लेक्ट बैक हो रहा है या बाउंस बैक हो रहा है। अब इसके दरमियान जो फासला है फिक्स इलेक्ट्रॉन और जिस पॉइंट पे डिफ्लेक्ट हो रहा है, फासले को हमें फाइंड करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम डिस्कसिंग फ्यू पॉइंट्स ओवर देयर। सो इमेजिन दैट दिस इज़ एट दिस पॉइंट इन द डेटा गिवन, ये वो पॉइंट है जिसको हम पॉइंट ए कह रहे हैं। इस पॉइंट पर इसकी रफ्तार जो है क्या मेजर की गई है, एक्सपोनेंट 3 meter per second की गई है। ओके, और इस वक्त इस पॉइंट ए से इस फिक्स इलेक्ट्रॉन का जो फासला है वो कितना गिवन है आपको, 1 millimeter गिवन है, क्योंकि इससे पहले ही इसकी फील्ड से बाहर था, यहाँ से इस फील्ड में एंटर हुआ है तो फिर ये इससे इंटरैक्ट कर रहा है और उसके करीब एक हद तक डिस्टेंस तक पहुँच के ये डिफ्लेक्ट हो जाता है, रिवर्स हो जाता है। ओके, तो ये फासला आपके पास 1 millimeter है। अब हम बात करेंगे उस पॉइंट की जहाँ से ये इलेक्ट्रॉन जो है डिफ्लेक्ट हो रहा है या रिफ्लेक्ट बैक हो रहा है, ये पॉइंट मान लेते हैं, ये पॉइंट बी है हमारे पास, इसको हम पॉइंट ऑफ डिफ्लेक्शन भी कह सकते हैं, पॉइंट ऑफ बाउंस बैक भी कह सकते हैं, तो इस पॉइंट को जो हम कह रहे हैं डिफ्लेक्शन या पॉइंट ऑफ बाउंस बैक, तो इस पॉइंट का कुछ बताया नहीं गया कि ये डिफ्लेक्ट हुआ है या रिवर्स हुआ है, तो फिलहाल हम एक जनरल बात करें कि यहाँ से डिफ्लेक्ट हो गया ना, उसमें न्यूमेरिकल में कहा गया कि यहाँ पे आके स्टॉप हो गया, स्टॉप होना तो पॉसिबल नहीं है बिकॉज बोथ हैव चार्ज बॉडीज, सो इट मस्ट बी डिफ्लेक्टेड और बाउंस बैक और गेटिंग रिवर्स फ्रॉम देयर। सो ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट का डिस्टेंस जहाँ से डिफ्लेक्ट हो रहा है एक्स, ये एक्स आपको फाइंड आउट करना है कि ये कितना करीब उससे अप्रोच कर पाया। ओके, सो दिस डिस्टेंस एक्स वी हैव टू फाइंड इट ओवर देयर। So the potential energy of this particle, this moving electron is A at point A. यहाँ पर इसकी potential energy कुछ होगी point A पर, लेकिन point B पर ज़्यादा होगी because इसकी kinetic energy का जो loss हो रहा है वो potential energy में क्या हो रहा है, gain हो रहा है।
ये इलेक्ट्रॉन जो है ए से ज़्यादा जिसको डिफ्लेक्शन की फ़ोर्स या रिफ्लेक्शन जो रिफ्लेक्शन की रिपल्जन की जो फ़ोर्स मिलेगी उसको वो ज़्यादा कहाँ पर मिलेगी, वो पॉइंट बी पर ज़्यादा होगी एज़ कम्पेयर टू पॉइंट ए। ओके, तो इसलिए मैंने पोटेंशियल एनर्जी बी को थोड़ा सा कैपिटल करके बनाया है, पोटेंशियल एनर्जी ए को थोड़ा सा स्मॉल करके बनाया है। तो यहाँ पे लॉस इन काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू गेन इन और चेंज इन दी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा। इसी से हम इसको सॉल्व करेंगे। सो सबसे पहले मैं आपको जो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला बता दूँ कि वो हम कैसे बनाएंगे। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला तो आपको पता होगा, हाफ एम वी स्क्वायर होता है। सो फॉर डेफिनेशन ऑफ पोटेंशियल या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज इक्वल टू वी इज इक्वल टू वर्क पर यूनिट चार्ज और टेस्ट चार्ज। सो पी ई इज इक्वल टू वर्क, यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वर्क को मैं काइनेटिक एनर्जी मान सकता हूँ, पोटेंशियल भी मान सकता हूँ। मैं यहाँ बात कर रहा हूँ पोटेंशियल एनर्जी की, तो वर्क जो है यहाँ पोटेंशियल की फॉर्म में लिखा जाएगा। पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू, सो वी इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी पर यूनिट टेस्ट चार्ज। सो पोटेंशियल एनर्जी विल बी इक्वल टू क्यू इन टू वी। नाउ आई विल राइट दी वी इन टर्म ऑफ सोर्स चार्ज। सो यू नो डैट वी इज इक्वल टू के क्यू वन इज द सोर्स चार्ज अपॉन आर। ये V का पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है इन टर्म ऑफ सोर्स चार्ज, यू हैव टू रिमेंबर दिस। या इसको याद कर लीजिएगा तो आपको इस नंबर में प्रॉब्लम नहीं होगी। इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, K क्यू वन अपॉन आर स्क्वायर, और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में आर स्क्वायर की जगह सिर्फ एक आ रहा था डिस्टेंस। ओके, तो ये इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल के सोर्स चार्ज की फॉर्म में डिफरेंस है कि इलेक्ट्रिक इंटेंसिटी में आर स्क्वायर आता है और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल में आर आता है। ओके, सो नाउ इफ़ यू प्लेस दिस वैल्यू ऑफ वी इन दी अबव इक्वेशन दैन पोटेंशियल एनर्जी विल बिकम इक्वल टू के क्यू वन क्यू टू अपॉन आर। सो हेयर आई कैन राइट बिकॉज क्यू वन क्यू टू बोथ आर इलेक्ट्रॉन्स सो दे हैव सेम चार्ज, सो आई मल्टीप्लाई दी क्यू इन टू क्यू, इट विल बी इक्वल टू क्यू स्क्वायर। तो क्यू वन क्यू टू दोनों सेम है तो ये क्यू स्क्वायर बन जाएंगे, जो आगे चल के हम ई स्क्वायर भी लिख सकते हैं बिकॉज इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है उसको हम ई से रिप्रेजेंट करते हैं। एंड दी पोटेंशियल एनर्जी ऑल्सो रिप्रेजेंटेड बाई यू इन दी हाई लेवल, तो पोटेंशियल एनर्जी को हम यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हमारे पास क्या आ चुका है, के क्यू स्क्वायर अपॉन आर। आर इज़ द डिस्टेंस बिटवीन दी बोथ चार्ज पार्टिकल, जहाँ पे हम पोटेंशियल एनर्जी फाइंड करना चाह रहे हैं आर वो डिस्टेंस कहलाएगा उन पार्टिकल्स के दरमियान का। ओके, सो नाउ द पोटेंशियल एनर्जी एट ए विल बी इक्वल टू के क्यू स्क्वायर अपॉन आर, बिकॉज जब पॉइंट जब चार्ज पार्टिकल इलेक्ट्रॉन ए पर है, पॉइंट ए पर इसका डिस्टेंस कितना है आर 1 मिलीमीटर, एंड सिमिलरली जब ये पॉइंट बी पर है तो इसका डिस्टेंस कितना है एक्स, के क्यू स्क्वायर अपॉन एक्स। ओके, सो आई विल अप्लाई ओवर देयर, मैं यहाँ पे क्या हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू गेन इन पोटेंशियल एनर्जी। इस फॉर्मूले की हेल्प से हमें यहाँ पर एक्स ईजिली मिल जाएगा। ओके, आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा, थोड़ा सा टिपिकल न्यूमेरिकल है लेकिन अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे, वीडियो को रोक रोक के आराम से सुकून से देखेंगे तो आपको न्यूमेरिकल समझ में आ जाएगा। आपने एग्ज़ाम में कोई इतनी डिटेल डायग्राम नहीं बनानी होगी, आप तो उसको सिर्फ दो पॉइंट्स या तीन पॉइंट्स से भी दिखा दें तो भी इनफ होगा। लेकिन सो व्हाइल आई एम एक्सप्लेनिंग, सो मैंने इसको थोड़ा सा डिटेल में एक्सप्लेन किया है। ओके क्लास, नाउ आई एम कमिंग टुवर्ड इट्स सोल्यूशन। सो इन दी सोल्यूशन यू नो वेरी वेल, फॉर एक्स हमें एक्स डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। अप्लाइंग लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, सो लॉस इन काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल टू गेन इन पोटेंशियल एनर्जी, आई टोल्ड यू अर्लियर। सो काइनेटिक एनर्जी का लॉस जो है वो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी की दो पॉइंट्स मिल रहे हैं तो पोटेंशियल एनर्जी के चेंज के बराबर होगा। सो के इज इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी बी माइनस पोटेंशियल एनर्जी ए, तो पोटेंशियल एनर्जी बी पे ज़्यादा होगी और पोटेंशियल एनर्जी ए पे कम होगी। बी पर ये इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा ज़ोर से रिपेल करेगा एज़ कम्पेयर टू ए पर, क्योंकि ए पे फील्ड जो है सोर्स चार्ज की जो फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन है उसकी फील्ड ए पर थोड़ी वीक होगी बट पॉइंट बी पर स्ट्रॉन्ग होगी एज़ कम्पेयर टू पॉइंट ए। सो पोटेंशियल एनर्जी बी माइनस पोटेंशियल एनर्जी ए। ओके, नाउ राइटिंग देयर फार्मूला, सो के ई स्क्वायर अपॉन एक्स एंड के ई स्क्वायर अपॉन आर, एंड के इज इक्वल टू हाफ एम वी स्क्वायर, काइनेटिक एनर्जी जो है हाफ एम वी स्क्वायर के बराबर है। पोटेंशियल एनर्जी बी को मैं के क्यू स्क्वायर की जगह के ई स्क्वायर अपॉन एक्स लिख दिया है, और पोटेंशियल एनर्जी ए को मैंने के क्यू स्क्वायर की जगह के ई स्क्वायर अपॉन आर लिख दिया। यू नो डैट द इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन हैव सेम चार्ज ई। ओके, नाउ आई विल इक्वेट दिस इक्वेशन फॉर एक्स, सो के ई स्क्वायर विल बी कॉमन ओवर देयर,
के स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया, 1/x माइनस 1/r हो गया। हाफ़ को मैंने 0.5 लिख दिया ताकि सोल्यूशन में थोड़ी सी आसानी रहे मुझे। तो हाफ़ को मैंने 0.5 एम वी स्क्वायर और के ई स्क्वायर वहाँ मल्टीप्लाई हो रहा था, लेफ़्ट साइड पर आके डिवाइड हो गया। अब हम शिफ्ट करेंगे यहाँ पे 1/r राइट साइड पर जो है वो माइनस हो रहा है, माइनस 1/r है वो लेफ़्ट साइड पर आके क्या हो जाएगा, प्लस 1/r हो जाएगा। तो ये हमारी एक तरह से इक्वेशन रेसिप्रोकल फॉर्म में इक्वेट हो गई है। अब हम यहाँ पे वैल्यूज़ प्लेस कर देंगे। सो 0.5 एम वी स्क्वायर अपॉन के ई स्क्वायर प्लस 1/r प्लस 1/x। आफ्टर प्लेसिंग देयर वैल्यूज वी विल गेट 1/x इजिकल टू 2974.83। फिर हम इसका जब इन्वर्स लेंगे तो हमारे पास x कितना आ जाएगा, x विल बी इक्वल टू 0.336 x-3 मीटर और 0.34 मिलीमीटर। तो वो जो डिस्टेंस आ रहा है, टोटल डिस्टेंस फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन और मूविंग इलेक्ट्रॉन के दरमियान कितना था जब वो फील्ड में एंटर हुआ था, 1 मिलीमीटर। लेकिन जब वो उससे करीब पहुंचकर उससे डिफ्लेक्ट हो रहा है या बाउंस बैक हो रहा है, उस वक्त उस इलेक्ट्रॉन का फिक्स्ड इलेक्ट्रॉन से फासला कितना है, 0.34 मिलीमीटर। ओके, सो दिस इज़ आवर आंसर ओवर देयर एंड दिस इज़ द एंड ऑफ द लेक्चर क्लास। सो आई होप यू विल गेट इट। सो इफ यू हैव एनी क्वेरी और एनी नीड एनी असिस्टेंस रिलेटेड टू द लेक्चर, रिलेटेड टू द नोट्स, रिलेटेड टू द मटीरियल, सो यू कैन कॉन्टैक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर एंड माई ई मेल इज़ ऑल्सो मैंशन इन द डिस्क्रिप्शन ऑफ द यूट्यूब चैनल। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। ये और दीज ऑल न्यूमेरिकल्स आर वेरी डिफिकल्ट, सो ट्राई टू प्रैक्टिस मोर एंड मोर। ओके, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।